अरे लाला मंजू तेरी तबीयत खराब है। ओहो जाके तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, डॉक्टर से फोन बंद करो। ओहो हाँ हेलो डॉक्टर साहब, अरे नहीं जल्दी आ जाओ, मेरे भैया की बहुत ज्यादा तबीयत खराब है, बहुत परेशान है, जल्दी आओ ना। ठीक है आ जाओ आ जाओ। नहीं डॉक्टर लिली बताओ क्या हाल है। डॉक्टर साहब वैसे तो मैं सही हूँ, पर खांसी बहुत जोर की आ रही है। अच्छा चलो घास से दिखाओ। ओह ये कहाँ गया यार। डॉक्टर साहब मैं ये रहा। ओहो जंपू कहाँ से, इसका इलाज तो मैं ही कर सकता हूँ यार। अब खांस तू, अब कटाऊ मैं तेरा इलाज। ओहो मैं करता हूँ तेरा इलाज। तू ऐसे नहीं खाने यार, कर दिया ना मेरा इलाज, मैं कह रहा था ना मेरे पास से तेरा इलाज।